हाय फ्रेंड्स, नमस्ते एंड नमस्ते, वेलकम बैक टू रंजू मुखिया ब्लॉग्स। तो आज मैं और मेरा बेटी बहुत दिन बाद मुकबंग वीडियो करने जा रहे हैं। तो आज हमारा खाना में क्या है बोले तो टिंग मोमो और ये है नूडल्स, ये है चिकन फ्राइड सूप एंड हम लोग का अचार चटनी, धनिया का चटनी। तो गाइस हम लोग फिर स्टार्ट करेंगे। चलो स्टार्ट करो। चलो धनिया ऐसा हो गया हमारा। खाते हैं। कैसे लगा? अच्छा है। टिंग मोमो, इसका अंदर मैंने डाला था पालक का साग। तो गाइस ये आप लोग के लिए और मेरे लिए। मम्मी नून लाग्यो तिमीलाई लाग्यो न अचारमा? लाग्यो त चारको भयो होइन, लाग्यो मलाई। देख्थेन त तपाईँले त्यहाँ अचार राख्यो नि त मोमो। त्यो देख्छ? हम राखौँ राख न त के भयो त। आप भी बहुत अच्छा, ऐसे बना के खाओ। टेस्टी, यम्मी। नूडल्स, गर्मा गर्म नूडल्स। ये नूडल्स मेरा बेटी ने बनाया और सब मैंने बनाया। अच्छा बनाया लेकिन मेरा बेटी है ना। अच्छा हुआ। चिकन फ्राइड, खाओ ना। सूप बहुत टेस्टी हो गया। पूरा मैंने वेजिटेबल भी डाला इसमें और चिकन भी डाला। आज पूरा एकदम चिकन का आइटम है। कैसा ठंग ठंग आवाज आया। छोटा हो जाना था ना उसमें। कि बा हाँ? क्या चाहिए? हैं? मज़ा आया, मज़ा।
मजा आया? बहुत मजा। कैरेट भी खाओ ना। खा रही हूँ। सूप में अचार है आपको? मीठा भएन सूप। टिंग मामा सूप में डाल के खाने से भी अच्छा लगता है सूप के साथ। मेरा माँ तो सूप के साथ खाती है। और नूडल्स बहुत स्पाइसी हो गया गाइस। तो एक काम करूँगी। एक्सक्यूज मी। इतना तीखा है फिर भी नहीं छोड़ रही हूँ चटनी। नूडल्स खाओ। इतना तीखा हुआ मुझे तो चक्कर आया इससे। फिर भी खाऊंगी, नहीं छोड़ूंगी। इतना बनाया है तो खाना पड़ेगा ना। खाओ ना। ठीक मामा। तुम भी तो उस टाइम बोल रहे थे मैं भी 4 खाऊंगी। फिर भी आप लोग सोच रहा होगा कि एक गोरखा लड़की होके क्यों हिंदी में ब्लॉग बना रहा है बोल के। तो गाइस मेन बात ये है कि मैं रहती हूँ दिल्ली में, तो मेरा फॉलोवर ज़्यादा दिल्ली का है। तो सब जन बोल रहा है कि हिंदी में बनाओ, आपका लैंग्वेज हमको समझ में नहीं आ रहा है बोल के, इसलिए मैंने हिंदी में ब्लॉग बनाती हूँ। और हिंदी तो सब जन समझते हैं ना, हम लोग का गोरखाली जो है वो भी सब जन हिंदी समझता है। और हिंदी तो और नेशनल लैंग्वेज ना, इसीलिए सब जन को हिंदी आता है। तो मैंने हिंदी में ब्लॉग बनाना स्टार्ट किया। लेकिन कभी कभी अपना लैंग्वेज तो बीच में आते रहता है। बचपन से वही लैंग्वेज बोला है तो आता है ना, और अपना लैंग्वेज भूलना भी नहीं चाहिए। चिकन खाउला आले सानो खाउनु अबे त्यस्तो भन्छ विथ लव स्मॉल पीस। तो फ्रेंड्स माँ बेटी का आज बहुत दिन बाद का मुकबंग वीडियो था, तो अभी हम लोग ने ख़त्म भी कर दिया खा के। तो आज का ये हमारा माँ बेटी का
मुकबंग वीडियो आप लोग को कैसे लगा। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर आती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, आप लोग के साथ ज़रूर मिलती हूँ। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड लव यू ऑल।